हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम बालाजी झा है। मैं आप लोगों को कुछ HVAC सिस्टम के बारे में बताने जा रहा हूँ। तो हमारा स्टैंडर्ड HVAC सिस्टम क्या होता है? मेन हमारा ऑब्जेक्टिव होता है HVAC सिस्टम में कंफर्ट जोन को अचीव करना। तो कंफर्ट जोन हम जब अचीव करते हैं, जो हम अपनी मशीन को परफेक्टली डिज़ाइन करते हैं कंफर्ट जोन के लिए 24 डिग्री सेल्सियस और 50% रिलेटिव ह्यूमिडिटी के लिए, पर ये वैल्यू हम एक पर्टिकुलर रेंज तक कंट्रोल करते हैं। टेम्परेचर जो है हम करीब 20 to 26 डिग्री सेल्सियस तक हम मेंटेन रखते हैं। रिलेटिव ह्यूमिडिटी हम 40% to 60% रिलेटिव ह्यूमिडिटी हम मेंटेन रखते हैं एसी में। HVAC सिस्टम का हमारा मेन कंपोनेंट होता है चिलर। चिलर जो होता है हमारा सेंट्रलाइज एयर कंडीशनिंग होता है, और क्लाइमेट के हिसाब से हम अगर हमें रिक्वायर स्पेस को हीटिंग देना है तो हम उसमें चिलर की जगह पे बॉयलर या हॉट वाटर जनरेटर यूज़ करते हैं। अब चिलर में हमारे सारे कंपोनेंट आ जाते हैं। इसमें हमारा कंडेंसर, कूलिंग टावर, चिलर पंप, कंडेंसर पंप, प्राइमरी पंप, सेकेंडरी पंप सब आ जाता है। अगर हम AHU की बात करें तो AHU होता है हमारा एयर हैंडलिंग यूनिट, जिसमें हमारा चिल्ड वाटर जो हमारा कूलिंग कॉइल में फ्लो होता है, और से हमारा एयर जो फैन जो होता है हमारे एक सप्लाई एयर से एयर को शक करके हमारे रूम को ठंडा पहुंचाता है। अब AHU जो होता है, AHU के पार्ट हो सकते हैं हमारे फैन, कूलिंग कॉइल, प्री फिल्टर, बैक फिल्टर। अब एक चीज़ होता है हमारा VAV, वेरिएबल एयर वॉल्यूम। ये हम ज़्यादातर सप्लाई एयर डक्ट या एयर टर्मिनल में लगाते हैं, जिससे हम एयर की क्वांटिटी को कंट्रोल कर सकें अपने हिसाब से। अगर हम किसी भी HVAC सिस्टम को अगर हमें कंट्रोल करना है तो बेसिक कंट्रोल के ये कॉन्सेप्ट हैं। उसमें एक हमें सेंसर चाहिए जो उसे इनपुट देगा, एक कंट्रोलर चाहिए एक सेट पॉइंट देगा, और एक हमारा एक्चुएटर चाहिए जो आउटपुट सेंस करके आगे एक्शन लेगा। तो सेंसर में हमारा जो होता है थर्मोस्टेट, प्रेशर गेज, रिलेटिव ह्यूमिडिटी सेंसर्स, DPS सेंसर यानी कि डिफरेंशियल प्रेशर सेंसर और फ्लो स्विच लगता है। कंट्रोलर में हम BMS, DDC और MCC के थ्रू हम कंट्रोल करते हैं। एक्चुएटर हमारा मोटराइज डैम्पर होता है, और 2-वे वॉल्व, 3-वे वॉल्व और वेरिएबल स्पीड ड्राइव हम यूज़ करते हैं। थैंक यू।